औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हम एक बहुत ही अच्छा कारोबार लेकर आए हैं। उस कारोबार के हवाले से हम आपको रोशनास करेंगे कि इस कारोबार में कितनी प्रॉफिट है और कितना इसका नुकसान है। हालांकि आपको पता है मिस्री हैन फार्मिंग है, देसी फार्मिंग है, इसमें आपको नफ़ा ही आएगा ना कि नुकसान। तो आज की इस वीडियो में हम आपको इसके बारे में बताएंगे। माशाल्लाह जो फार्म जो इनके ऑनर है उन्होंने माशाल्लाह काफ़ी अच्छे अच्छे चूज़े हैं और सफाई सुथराई का भी खास ख्याल रखा हुआ है। 8,000 चूज़ा वो कह रहे हैं हमने ये पार रखा है और छोटे छोटे जब के अंडे से निकले चूज़े इन्होंने पाले हैं और ये कारोबार वो कह रहे हैं कि काफ़ी हद तक बेहतर कारोबार है। तो मज़ीद इन्फॉर्मेशन के लिए हम इनके ऑनर से बात करेंगे ताकि आपको इसके बारे में मुकम्मल तफसीलात मिल सके। तो उससे पहले हम वीडियो शुरू करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और कमेंट में राय ज़रूर बताएँ। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब। वालेकुम सलाम। अच्छा भाई, सबसे पहले हमें ये बताएं कि आपने कहा कि हमें पहले थोड़ा सा बता दें कि ये चूज़े जब अंडे से निकलते हैं फ़ौरी यहाँ पे आ जाते हैं। फ़ौरी जब आप यहाँ पर लेकर आते हैं काफ़ी छोटे छोटे होते हैं, क्योंकि उस वक्त तो ये इतनी जगह नहीं लेते होते क्योंकि छोटे होते हैं। तो आप ये बता दें आते साथ आप इनकी फ़ौरी वैक्सीनेशन क्या करते हैं, इनको क्या खिलाते पिलाते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, जब ये हमारे पास पहुंचता है तो सबसे पहले हम इसकी कंडीशन देख लेते हैं। जी अगर ये काफ़ी सफ़र से आया, ज़्यादा सफ़र करके, जी तो भूख भी प्यास भी सब कुछ दोनों, लेकिन सबसे पहले हम इसको पानी देते हैं। जी और पानी आम सादा भी दे देते हैं और कभी कभी कैल्शियम वाला भी दे देते हैं, जो आम आदमी के लिए कैल्शियम के वो पैकेट मिलते हैं, जी वही हम यूज़ कर लेते हैं। उससे थोड़ा सा वो एक गर्मियों में अक्सर जो होता है ना, एक तो वो कैल्शियम की कमी पूरी करता है, जी दूसरा वैसे ठंडा होता है, जी इनके लिए बहुत अच्छा रह जाता है। सही। और उसके बाद जो हम इनकी खुराक है, फीड वगैरह, वो तकरीबन 2-3 घंटे बाद या 4 घंटे बाद हम डालते हैं। वो जब नए नए आते हैं। हाँ, जब पहले दिन ये फर्स्ट आते हैं, सही। क्योंकि वो हम देख लेते हैं कि इसको कितनी देर होगी निकले हुए को। जी क्योंकि जब वो गाड़ी वाले लेके उधर से निकलते हैं ना, जी कंपनी भाई, से, हैचरी से, तो उस वक्त हमसे रब्ता कर लेते हैं कि हम अभी इधर से निकल पड़े निकल पड़े, अपना इंतज़ाम कर लें। अपना इंतज़ाम कर लो। सही। फिर हम मौसम का चेक कर अंदर वो देखें, वो गेज टेम्परेचर गेजें लगी हुई हैं, जी बोलते हैं हमको टेम्परेचर मखसूस देना पड़ता है, क्योंकि जी 2-3 दिन सही। गोल्डन मछली को। अच्छा, ये वाली टेम्परेचर के लिए लगी हुई है? नहीं, ये तो पानी वाला सिस्टम है। अच्छा अच्छा टेम्परेचर गेज वो लगी है, वो फीलर के साथ। अच्छा अच्छा, ये वाली। हाँ, तो अच्छा, जब आप लेकर आते हैं तो पहले दिन आप इनका रेट बता दें। जब आप वहाँ से लेते हैं आपको कितने का एक चूज़ा पड़ता है? ये हमें तो जब ये लेके आए हमें तो 20 रुपए का ये पड़ा 20 है। रुपये का? मुख्तलिफ इनका रेट होता है, कभी बढ़ जाता है, कभी कम हो जाता है। सही। वो तो ऐसे जैसे कोई अगर चूज़े की मांग ज़्यादा बढ़ जाए, जी, पीछे जो है मतलब कि शार्ट में पड़ जाता है। हाँ, शार्ट अगर हो जाए तो फिर इसका रेट बढ़ जाता है। सही। अगर नॉर्मल ठीक चल रहा हो, इतनी मांग ज़्यादा भी ना हो, इतनी कम भी ना हो, फिर इनका रेट जो है मकसूद होता है इतना 18-20 के अंदर। सही। अच्छा, मुझे ये बात बताएं कि जब आप यहाँ पर लेकर आते हैं, आपने कहा कि पहले दिन इनको पानी वगैरह पिलाते हैं और इनकी वैक्सीनेशन करते हैं। हर 15 मिनट बाद आप आकर देखते हैं कोई चूज़ा बीमार तो नहीं पड़ गया। तो जब ये बड़े हो जाते हैं तो आप इनको मतलब कि कितने दिन इनकी परवरिश करके इनको आगे सेल करते हैं? इसका भी गोश्त उसी हिसाब से जैसे जैसे कि मतलब कि हम देसी कोई मुर्गा खरीदते हैं? नहीं, इनका भी रेट होता है। नेट पे हम रेट इसका चेक कर लेते हैं जी कि इसका गोल्डन मछली का कितने वजन का कितना रेट चल रहा है। सही। फिर हम अपना कैलकुलेशन कर लेते हैं कि हमने इतना खर्चा इस पे कर लिया है, इतना इसका वज़न हो गया है सही। और इतना रेट चल रहा है, तो ये हमें किलो में, यानी कि अगर हम 250 ग्राम पे लेके जाएंगे जी तो किलो पे ये साफ जाने 4 पीस आएंगे, 4 चूज़े आएंगे। जी बिल्कुल। तो उसका हम अपना अंदाज़ा लगा लेंगे कि हमें अपना खर्चा निकाल के। अगर हमें कुछ ना कुछ बचत हो रही हो जी तो हम उस वक्त भी फ़रोख्त कर सकते हैं। सही। अगर हमारा इरादा आगे लेके जाना हो इसको, तो आगे भी लेके जाते हैं, आधा किलो पे, 3 पार, 1 किलो पे। अच्छा, रोजाना पर आपका फ़ी औसत के हिसाब से एक चूज़े पर कितना खर्चा आ जाता है? मतलब कि जैसे कि ये अभी तो नहीं अंदाज़ा लगाया, ये तो आखिर पे अंदाज़ा लगा सकते हैं, क्योंकि अभी जो है ना हम वज़न करते हैं जी तो उसका उसके हिसाब से अभी उतना खर्चा लगाना मुश्किल है, क्योंकि बाद में जब इसको फ़रोख्त करना होता है ना, जी बिल्कुल। तो इसका वज़न पूरा हो जाता है। उस वक्त हम इनका अंदाज़ा लगाएं। अभी तो थोड़े थोड़े बाद फिर इनका जो है ना, अभी 4 टाइम हम फीड डाल रहे हैं, जी फिर हम 2 टाइम पे करेंगे इनका। सही। जब थोड़ा जब सा ज़्यादा ये बड़ा हो जाएगा जाएगा, ना, मतलब भूख बर्दाश्त कर लेगा। हाँ, भूख बर्दाश्त कर, फिर हम इसका 2 टाइम सुबह और शाम, यानी कि 12-12 घंटे बाद। अच्छा। अभी हम 6 घंटे बाद फीड डाल रहे हैं जी इनको, क्योंकि अभी छोटा है, ज़्यादा भूख भी ना हो। जी और 6 घंटे का वक्फा इसलिए करते हैं कि ज़्यादा लगातार खा खा के आदमी जैसे गर्मियों में ज़्यादा खा ले, बीमार तो पड़ उसकी जाएगा।
तबीयत खराब हो जाती है, इनका भी ऐसे ही होता है। अगर ज़्यादा ये लगातार खा लेंगे ना जी। तो इनको कुछ न कुछ जो है ना इनका खराब। अच्छा, अब आपका जो मतलब कि अंदाज़ा है कि अपना आपने औसत निकाल के अपनी बचत निकाल के आपने सेल करना है, तो आपका रोज़ाना 8,000 चूज़े पर कम से कम कितनी बोरियां जो आपकी फीड की लगती हैं? अभी जो है अभी ये माशाल्लाह 23 दिन का हो गया है और आज हमारी हो गई इधर 3 बोरी। 3 बोरियां रोज़ाना की? रोज़ाना 24 घंटे की 3 बोरी फीड हम। जब नए नए लेकर आए तो उस वक्त क्या औसत थी? उस वक्त तो यही तकरीबन 20-25 किलो, फिर ऐसा ऐसा 40 किलो, 50 एक बोरी, फिर 1.5-2 बोरी, ऐसा थोड़ी थोड़ी करके हमें बढ़ाना। तो एक बोरी का रेट क्या है? अभी एक बोरी का रेट 31-32 रेट चल रहा है। मतलब कि रोजाना का जो आपका 9,500-10 हज़ार रुपये का खर्चा आ जाता है। सिर्फ फीड का। उसके अलावा मेडिसिन लेना, अगर इनमें कोई खुदा ना खासा अगर कुछ इनको बीमारी वगैरह आ जाती है जी बिल्कुल, तो फिर हमें वो मेडिसिन खरीदने पड़ते हैं, हैवी किस्म के मेडिसिन जो इनको फौरी जो है ना ठीक करें, तंदुरुस्त कर दें। क्योंकि इतना माशाल्लाह चूजा है और एक को भी हो जाए फिर वो उसका बहुत तेज़ी से आगे बढ़ने का खर्चा होता है। इसलिए फिर हम फौरी जो है ना, अगर थोड़ा बहुत बुखार वगैरह हो तो फिर तो हम जो आम आदमी को बुखार के लिए मेडिसिन मिलता है वही ला करना इनको पिला देते हैं। अच्छा, ज़्यादा मतलब कि ये चूज़े वगैरह हैं, इंसान है, आखिर अल्लाह ताला ने हर जानवर जो भी इंसान है मौत तो आनी आनी है, तो ये ज़्यादा कौन सी ऐसी वजूहत होती है जिसकी वजह से ये बीमार पड़ जाते हैं? ये मुख्तलिफ ज़्यादातर तो इनको मौसम की तब्दीली का फर्क है। मौसम की तब्दीली का, कभी धूप, कभी बारिश, कभी ठंड होगी, कभी वो सर्द गर्म जिसको हम बोलते हैं। जी बिल्कुल, वो इनको ज़्यादा हो जाता है। अच्छा, ये जो हम पंजाबी में कहते हैं सावन भादरों, उसमें भी इनका ज़्यादा बीमार होने का खदशा होता है। अभी जो ये दिन चल रहे हैं ज़्यादा गर्मी की वजह से। ज़्यादा गर्मी, अभी देखो आज कितनी गर्मी थी। जी बिल्कुल, कल भी गर्मी थी, इससे एक दिन पहले इतनी गर्मी नहीं थी। सही, टेम्परेचर जो नॉर्मल था ये बहुत खुश था। लेकिन ज़्यादा अगर लगातार बारिश भी हो रही हो जी तो फिर भी इनको प्रॉब्लम होती है। फिर अच्छा, अगर कोई ये कारोबार करना चाहे तो कम से कम कितने पैसों से वो कारोबार शुरू कर सकता है? देखो थोड़े भी पैसों से कारोबार हो जाता है, ज़्यादा वो तो उसकी अपनी कैपेसिटी ना। जी बिल्कुल, इतने पैसे हैं, इतने का कारोबार 2,000 का कर सकता हूँ, 4,000 चूल्हे कर सकता हूँ, 8-10,000 20,000, वो तो अपने जेब के हिसाब से कर सकता है। अच्छा, कम से कम अगर कोई 8,000 चूजे का कारोबार करना चाहता है उसके पास कितनी जगह होनी चाहिए? इसका कम से कम उसके पास जो है ना जगह होनी चाहिए 4,000 फीट होनी चाहिए। 4,000 फीट? हाँ, 8,000 चूजे के लिए जी। हाँ, अगर वो किलो पे ले जाता है तो फिर उसको ज़्यादा थोड़ी जगह चाहिए जी। अगर कम आधा किलो के 3 का रहता है उसके लिए 4,000 या 3,500 फुट उसको जगह चाहिए जी। उसमें अच्छा होगा। उसमें ये है कि जगह थोड़ी ज़्यादा होगी तो इनको जो है ना गर्मी की प्रॉब्लम नहीं होगी। सही बिल्कुल। अगर इसको सर्दी की प्रॉब्लम हो रही तो उतनी आप इसको कम जगह दे दें। अच्छा, ये जो आपने हमने वो आगे बाल लगाई हुई है ना जी, इनके दिनों के हिसाब से हम ऐसा ऐसा इनको जगह देते जाएंगे, जैसे जैसे इनको जगह मतलब कि हाँ बिल्कुल, जाएंगे आगे जगह। ये जो आपने लटकाए हुए हैं ये इनका क्या हिसाब है? ये डब्बे, हाँ जी, ये इसमें जो अब बड़ा हो, अभी तो छोटा है ना तो इसके अंदर चला जाता है, बड़ा होकर ऊपर चढ़ जाता है। नहीं, ऊपर नहीं, ये इसमें हम फीड डालेंगे जी। ये फीड के लिए वैसे ना, ये देखें अब इसमें जो है ना अभी ये नीचे जो हमने फूका तो वगैरह फैलाई हुई है ना तो वो इसमें पड़ जाती है। बिल्कुल, वो थोड़ा ज़मीन से ऊपर होगा उसमें ये नहीं जाएगा। अच्छा, मतलब कि थोड़ा नीचे कर देंगे? हाँ, थोड़ा थोड़ा नीचे कर देंगे ज़मीन से, तकरीबन जब जिधर इनका मुंह पहुंचता होगा उधर हम उसका बांध देंगे सभी को। अच्छा, इनका टेम्परेचर आप रोजाना चेक करते हैं या कुछ दिनों बाद चेक करते हैं? टेम्परेचर तो जब भी हम इसमें राउंड लगाने आते हैं उस वक्त देखना पड़ता है, ज़्यादा हो रहा है तो फिर कागज़ डाउन करना पड़ता है, अगर कम हो रहा है थोड़ा उस हिसाब से भी इतना। मतलब कि सर्दियों में जो कागज़ लगेंगे ऊपर फुल कर देते हैं? हाँ, सर्दियों में फुल बस सिर्फ थोड़ा सा छोड़ते हैं जिसके लिए इनको ताज़ा ऑक्सीजन मिलती रहे। तो अब आपका जो को फुल बंद भी नहीं कर सकते, जैसे इंसान को सांस की प्रॉब्लम हो जाती है इनको भी प्रॉब्लम होती है, फिर इनके मोर्टेलिटी होना शुरू। अब देखें ना, आपका भी एक माइंड है, आपका टारगेट है कि आपने इतने दिन पालने हैं। आपका क्या टारगेट कि आप इनको मतलब कि 45 दिन पालेंगे या 50 दिन पालेंगे? हमारा टारगेट तो अभी इसका 2 महीने का। 2 महीने का अभी तो जो हमने सोच रखा है 2 महीने पे हम लेके जाएंगे, फिर हम इसको चेक करेंगे इसमें हमने कितना वजन दिया है जी, अपना औसत निकाल के अपना औसत निकालेंगे। अगर इसने अच्छा वजन दे दिया हो तो फिर हम हमारी इस वक्त सोच 2 महीने की, इस वक्त फ़रोग कर देंगे अच्छा रेट अगर हमको मिल रहा होगा। अगर रेट नहीं मिल रहा होगा तो हम इसको बढ़ा सकते हैं, 10 दिन और रोक सकते हैं, 20 दिन रोक सकते हैं। इसका ये नहीं होता कि ये वज़न हमें नहीं देगा, उसके बाद वज़न ये अपनी रूटीन के हिसाब से देता रहेगा। जी बिल्कुल। अच्छा, रोज़ाना के आपके ख्याल में जो एक माइंड होता है रोज़ाना के उस पर इसका कितना मतलब कि वज़न बढ़ता होगा? 2 ग्राम, 3 ग्राम, 5 ग्राम?
ये मुख्तलिफ होता है, कोई 5 ग्राम बढ़ा लेता है, कोई 2 ग्राम बढ़ा लेता है, तो 10 ग्राम बढ़ा लेता है, जो ज़्यादा मतलब कि खाने की बुनियाद पे है। खाने की बुनियाद पे जिसकी अच्छी माशाल्लाह सेहत होगी, ये आदमी के हिसाब ही लगा लें, जिसकी अच्छी सेहत होगी वो उसका हाजमा जो तेज़ होगा वो अच्छा खा के वो बर्दाश्त कर जाएगा। कोई चूज़े छोटे होते हैं वो फिर अपनी कैपेसिटी के हिसाब से खाते हैं, उनमें 2 ग्राम या 4 ग्राम। अच्छा, एक बात ये भी बता दें, इम्पोर्टेंट बात है, अगर कोई कारोबार करना शुरू करे तो उसके पास कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हों जो कि मतलब कि वो शेड के अंदर पहले से इंतज़ाम करे फिर वो यहाँ पे चूज़े लेकर आए? देखो पहले सबसे पहले तो इसका ये पानी का इंतज़ाम अगर उसके पास है तो ये देखें ये हमने लेने दिए हैं, इसमें से इसका ये कि पानी जो है ना डब्बे पहले हमने डब्बे ला के रखे थे, उनका ये जो अगर वो ख़त्म हो जाए फिर हमें बाहर लेके जाने पड़ते हैं, उधर से दवाई वगैरह उसमें डाल के जो भी है ये सादा पानी बाहर के फिर अंदर लेके आने पड़ते हैं। इसका ये लाइनों का ये फ़ायदा है, ये ज़्यादातर चल रही हैं, इनका ये फ़ायदा बस टंकी में आपने जितना पानी डालना है उतना पानी भर के छोड़ दें, ये खुद ब खुद पीते रहेंगे। दूसरा फ़ायदा, सबसे अहम फ़ायदा जो है इसका जो आगे से सीना होता है ना वो अच्छा चौड़ा हो जाता है, जिसके लिए हमें रेट अच्छा मिलता है। रेट अच्छा मिलता है। हाँ। अच्छा, उसके अलावा इसके अंदर उनको इंतज़ाम करने पड़ते हैं, ये लाजमी होती हैं जो चीज़ें आपने ये डब्बे लटकाए हुए हैं? ये डब्बे, हाँ ये डब्बे भी हैं, ये नीचे को जो है ना इसका वही आ जाता है सीने का हिसाब, तो फिर इनके लिए थोड़ा सा इनका जो है ना खुराक का या पानी का लेवल इनके बराबर आना चाहिए, इनके सीने के बराबर आना चाहिए, ये थोड़ा सा ऊपर कुछ। अच्छा, ये जो नाल के नीचे छोटी छोटी ये प्लास्टिक की डिब्बियाँ या इसके अंदर पानी आता है? नहीं, ये जो छोटे छोटे लाल कलर ये आपको नजर आ रही है ना, ये नीचे फास्टी तौर पे निकले हैं। सही। इसके नीचे ऊपर है न्यूजल है, एक न्यूजल है। सही। उसके अंदर से उसको मुंह लगाते हैं, वो ऊपर थोड़ी हो जाती है, उसमें पानी निकलता है, तो जितना चूजे ने पीना हो उस मतलब ज्यादा जो पानी निकला है फिर वो इनमें चला जाता है, नीचे नहीं, मतलब नीचे गीला नहीं होना चाहिए, गीला नहीं होता इसके, ये इसीलिए लगाए होते हैं। तो अब आप अगर कोई कारोबार करना चाहे उनको कोई मशवरा देना चाहेंगे कि कारोबार ये वाला ठीक है या इससे हटकर ब्लैलर वाला ठीक है, और ये बता दें। देखो ब्लैलर वाला ज़्यादा पैसे का जो है ना, ज़्यादा उस पर खर्चा है, ज़्यादा पैसे का कारोबार है जी, उस पर जो है ना थोड़े दिन की मेहनत है, लेकिन वो पैसे ज़्यादा लग कारोबार है, उस पर पैसे ज़्यादा। ये थोड़े पैसे का कारोबार है और अच्छा कारोबार है माशाल्लाह। आपको 2 साल हो गए ये करते हुए? हाँ, हमको 2 साल हो गए। तो आपको मतलब कि आपको कुछ बच रहा है तो अल्लाह आपको कुछ दे रहा है, तो आप कारोबार कर रहे हैं, हमें अच्छी खासी अल्लाह ताला हमें रोजी दे रहा है। ये अगर आपने यहाँ पर कोई मुलाजिम वगैरह भी रखे हुए हैं या खुद आप अकेले काम कर रहे हैं? मैं खुद इधर हूँ और ये साथ में दूसरा लड़का है, हम 2 आदमी होते हैं। ये इसको तनख्वाह भी रखा हुआ है? हाँ, इसको तनख्वाह भी रखा हुआ है। ये सिर्फ इसलिए रखा है, इसका गोल्डन मिस्ट्री का आदमी अकेला भी कर सकता है, लेकिन ये भी कभी मेडिसिन लेके आना पड़ता है, सिर्फ, और इधर पीछे आदमी नहीं होता, या रात को जब इन जागना पड़ता है, क्योंकि जागना इसलिए होता है कि रात को इनको काफ़ी होता है, कुछ किसी न किसी चूजे को कोई आवाज़ निकालता है, या इनको राउंड लगा के चेक करना पड़ता है कि इनकी खुराक ख़त्म होगी या पानी, इसलिए हमें जागना पड़ता है। तो फिर लगातार एक आदमी जो है ना 24 घंटे जाग के नहीं निकाल सकता, क्योंकि इंसान उसको सोना भी होता है, इसलिए फिर 2 आदमी जो है ना वो आसानी के साथ जो है ना इसको कंट्रोल कर। ठीक है भाई, बहुत मेहरबानी, आपने बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन दी है। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो और उसकी इन्फॉर्मेशन। उम्मीद करता हूँ आपको फुल इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। माशाल्लाह इन्होंने 8000 चूज़ा पार रखा है, जो कि आप देख भी सकते हैं, इतना ही चूज़ा है, ना कि इसमें कोई झूठ वाली बात है। तो मज़ीद अगर आप मालूमात लेना चाहते हैं, चूज़े ख़रीदना चाहते हैं, कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर मिल जाएगा, उस नंबर पे आप लोकेशन में आप यहाँ पर आकर ख़रीद सकते हैं अगर आपको इसका शौक़ है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगी, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।